हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज जीप रेंगलर का इंजन खोलने वाले हैं। तो इस वीडियो में बताऊंगा टाइमिंग चेयर कैसे खोलेंगे, कैसे सेट करेंगे, स्टेप बाय स्टेप बतलाऊंगा। ये नए लोगों के लिए सबसे अच्छा वीडियो है। तो मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों तक। तो चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं खोलना। सबसे पहले हम कवर खोल देंगे। टैपिट कवर खोल लिए हैं, दोनों साइड का टैपिट कवर खोल लेंगे। लेफ्ट साइड का है, बहुत ही कचरा था इंजन, देख सकते हैं। अब इसके बाद सामने का फिटिंग खोलेंगे, जिसे चैन कवर भी बोलते हैं। तो फिटिंग खोल लेते हैं। तो देख सकते हैं सामने का फिटिंग सब खोल दिया। अब टाइमिंग चैन खोलते हैं और गाइड खोलते हैं। तो लेफ़्ट साइड का, तो राइट साइड का तो बहुत इजी खुल जाएगा, लेकिन लेफ़्ट साइड का थोड़ा दिक्कत करता है। तो इसके लिए हम एक बाइनस का बोल्ट खोल लेंगे। एक बाइनस, ये एग्जॉस्ट वाला बाइनस खोल लेंगे। ऐसे अगर जो ज़बरदस्ती करेंगे टूट सकता है, लेकिन निकल नहीं सकता। तो ये वाला बाइनस खोल लेंगे। अब इसके बाद बाकी फिटिंग सब खोल लेंगे, हेड वगैरह, कैम वगैरह सब खोल लेंगे। तो फाइनली सामान आ गया है, मकरता से आ गया है, लेथ मशीन से। अब फिटिंग करने चलते हैं। तो सबसे पहले गियर का देख लेते हैं। इसमें ये क्रैंक शाफ्ट का है। तो इसमें एक मार्क दे रखा है, ये मार्क नीचे की तरफ रहेगा और ये दूसरा मिडिल में रहता है, क्रैंक शाफ्ट के थोड़ा सा ऊपर रहता है। इसमें दो दे रखा है, एक लेफ़्ट साइड हेड पे जाएगा चैन इसका और एक राइट साइड। तो ये बाहर वाला राइट से में जाएगा और ये नीचे वाला लेफ़्ट साइड से जाएगा। और ये बीच में दे रखा है, तो इसको जो क्रैंक में पुली लगाएंगे ये। और ये वाला चैन गियर शाफ्ट से मिडिल चैन पुली के पास में लगेगा। तो दोनों पे एक तरफ मार्क है और एक तरफ लगा रखा हूँ। तो ये नीचे वाला मार्क क्रैंक शाफ्ट पे लगेगा और जो मार्क लगा रखा हूँ वो ऊपर के साइड में, ये टॉप पे रहेगा। अभी इंजन उल्टा कर रखा हूँ, तो अभी सीधा करूँगा तो सब समझ में आ जाएगा। अब इसके बाद ऑयल पंप लगाते हैं। तो देख सकते हैं ऑयल पंप फाइनली लगा दिया। अब इसमें गाइड वगैरह फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद इंजन सीधा करेंगे। तो गाइड भी फिटिंग कर लिया और एडजस्टर भी। अब इसके बाद चेम्बर वम्बर फिटिंग करके सीधा करते हैं। देख सकते हैं पूरा डायमंड मार्क लगा दिया ताकि आपको आसानी से समझ में आए। अभी सीधा करते हैं, एकदम जो मार्क लगाया हूँ सेम टू सेम वहीं पे है। एक क्रैंक शाफ्ट चैन पुली का है और ये दूसरा वाला मिडिल चैन पुली का है, मिडिल गियर चैन पुली का है। तो ये नीचे वाला आएगा आपका लेफ्ट साइड में और ये जो बाहर के साइड में मार्क लगा रखा हूँ ये राइट साइड हेड में आएगा। चैम्बर लगा दी, चैम्बर लगा के इंजन सीधा कर लिया। अब आपको सही से समझ में आ रहा होगा। अब इसके बाद हेड लगा लेते हैं। देख सकते हैं चैम्बर वगैरह सब फिटिंग कर लिया हूँ। अब इस पे हेड बैठाते हैं। तो हेड लगा के टाइट कर लिया। अब इसमें रोकर का हाइड्रोलिक भी फिटिंग कर लेंगे। इसे रोकर हाइड्रोलिक बोलते हैं और इसके ऊपर जो लगता है वो उसको रोकर बोलते हैं। बहुत लोग इसे HLA भी बोलते हैं, HLA बुलेट के नाम से भी जानते हैं। इसको फिटिंग कर लिए। अब इस पर कैम दोनों साइड का फिटिंग कर लेंगे, लेफ़्ट और राइट साइड का। और इसमें दे रखा है, देता है E और एक साइड में देता है I। तो I वाला कभी भी इनलेट मैनिफोल्ड की तरफ आएगा और E वाला एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड की तरफ आता है, यानी साइलेंसर की तरफ E वाला आएगा। I वाला
इनलेट की तरफ, जिधर से हवा लेता है, जिधर इनलेट मैनिफोल्ड रहता है। देख सकते हैं E1, E2 और E3 ये आएगा। आपका साइलेंसर के साइड में एग्जॉस्ट EXH जो लिखा रहता है एग्जॉस्ट होता है, और INT जो रहता है वो इनलेट रहता है। तो देख सकते हैं ये। तो अब चलते हैं टाइमिंग की तरफ। ये लेफ्ट साइड हेड्स का चैन इधर से यहाँ पे लगेगा, जो अंदर के साइड में मार्क है, और जो बाहर के साइड में है वो राइट साइड हेड का चैन लगेगा, टाइमिंग चैन लगेगा। तो अब चलते हैं टाइमिंग चैन फिटिंग करने। ये कभी भी टॉप पे ही रहेगा, ये इधर उधर नहीं रहेगा, ये वाला टॉप पे ही रहेगा। तो फिटिंग कर दिए, गाइड वगैरह सब फिटिंग कर दिया, और देख सकते हैं टाइमिंग चैन का लोकेशन कुछ ऐसा आएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, और शेयर करना ना भूलें, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ खुद सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करें। इतना इजी कोई बताता नहीं है, तो प्लीज़ मेरे को सपोर्ट करें ताकि मैं आप लोगों को वीडियो दे सकूं। और कमेंट ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है, और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए उस पर भी मैं बनाऊंगा। तो मेरे वीडियो को सपोर्ट करें और कमेंट करें। तो फाइनली सब फिटिंग कर दिया हूँ। देख सकते हैं ये अंदर का साइड में लेफ़्ट साइड हेड में जाएगा इसका चैन, और जो बाहर के साइड में दे रखा है वो राइट साइड हेड का है, टाइमिंग चैन लगेगा। इसमें एक बात आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए, जो चैन बाहर के साइड में रहता है, जो ऊपर के साइड में रहता है, उधर पिस्टन नंबर 1 आता है, और जो उसके डाउन साइड में रहता है वो पिस्टन नंबर 2 में आता है। फाइनली सब कंप्लीट हो गया। अब इसमें सामने से सब कवर वगैरह फिटिंग कर लेंगे, चैन कवर वगैरह सब फिटिंग कर लेंगे। तो देख सकते हैं सब कंप्लीट हो गया, टैपिट कवर और टाइमिंग कवर भी सब लग गया। अब इंजन रेडी है कार में लगने के लिए। तो कार में लगाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों तक, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। तो मैं इस चैनल पे मैकेनिकल से जुड़ी हर वीडियो डालता रहता हूँ, एक से एक अच्छी से अच्छी बातें बताता रहता हूँ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और ऑल का ऑप्शन ज़रूर ऑन करें, बेल आइकन ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो खुद सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करें। तब तक मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, खुदा हाफिज़।